अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो वापस आके अपने ब्लॉग के साथ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर कैसे होंगे, मज़े में होंगे, ऐसे मेरे डेली ब्लॉग एंजॉय कर रहे होंगे। सो भाई आज के ब्लॉग में सीन्स कुछ इस तरह के जी, सीन्स कुछ भी नहीं है। अभी मैं वाला भाई घर बैठा हूँ, ये बैठे हैं इरफान भाई। कैसे हो इरफान भाई? ठीक हो, फिट हो, तबीयत से ठीक है? जब भी खाना होता तो इसके साथ ही होता। और वाला भाई गए हैं चेंज करने, तो अभी चलते हैं बाहर, देखते हैं कुछ प्रोग्राम करते हैं, हैवी सीन्स इंशाल्लाह। ऐसे हमारे साथ में लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. गाइस हम हुसैनी पे आए थे। हुसैनी रेमे खान का बहुत पुराना होटल है। यहाँ पे वो माहौल नहीं था, मतलब बैठने वाला मज़ा नहीं आया हमें, तो इसलिए अब हम कहीं और जा रहे हैं। नहीं तो आपको ये दिखाते हैं, बहुत ही कदीमी होटल है यहाँ पे, शेख ज़ैद हॉस्पिटल के साथ ही है ये। फाइनली जी घूम फिर के हमने होटल ढूंढ लिया है। ये है जी अल कबाब। तो वाला साहब हमें यहाँ पे ऑर्डर दे रहे हैं। ऐसे हमारे साथ रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, डेली व्लॉग एंजॉय करें। Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must come. तो गाइस फाइनली जी खाना आ गया हमारा, तो भी हम खाना खाते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं क्या सीन्स है, कहाँ जाना है। तो अभी भाइयों ने शुरू कर लिए यार, मैं भी शुरू करूँ, बिस्मिल्लाह पढ़ूँ। अगर किसी फ़ैन ने भाई आना है तो आ जाओ, बिस्मिल्लाह पढ़ो। ये वाला साहब ने पहले बुक की डाल ली है कागज़ वाला भाई, इधर देखना। गाइस खाना खाने के बाद माशाल्लाह बाहर का मौसम देखें, फुल रेनी वेदर बना हुआ है। और वाला भाई इधर आओ और सुनाओ, टेस्ट कैसा था इनका? इधर देखो, मज़ा आया नहीं आया? इतना खाना खा लिया, अब आंखें नहीं खुल रही, खांस नहीं आ रहा। वैसे ही हमारे साथ रहें और वाले को देखते रहें। तो गाइस वापसी पे हम आ रहे थे, तो हमारा ये हाल हो गया। बारिश बहुत तेज़ हो गई है, इरफान भाई भी गीले हो गए हैं। वाला भाई आप तो नहीं गीले हो गए होंगे, तो मौसम बड़ा ख़राब हो गया बीच में। हम तो वेदर एंजॉय कर रहे थे, इसी तरह उसामा भाई भी शायद लगता है वेदर एंजॉय कर रहे थे। ठीक हो, फिट हो। उसामा भाई भी हमारे डेली व्लॉग का हिस्सा बन गए हैं। भाई कैसे हो? भाई अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, आप सुनाएं कैसे हैं? हमारे डेली व्लॉग कैसे लग रहे हैं आपको? मजा आ रहा है? नहीं अभी यार, ऐसे ना क्या करना। अभी देखूंगा आज जाग। ओके, और सुनाओ? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। और सो गाइस हम वापस आ गए 4-5 घंटों के बाद। तो उस वक्त मैंने व्लॉग बंद कर दिया था, क्योंकि आप लोगों ने देखा था मौसम वगैरह बहुत ख़राब हो गया था, बारिश तेज़ हो गई थी, तो वीडियो नहीं बना सके। तो अभी मैं जा रहा हूँ जिम पे, तो फिर वहाँ के सीन्स आपको दिखाते हैं। किट वगैरह पहन ली है मैंने, तो अभी चलते हैं, तो आपको जिम दिखाते हैं, एक्सरसाइज दिखाते हैं कि हम कैसे करते हैं, क्या करते हैं।